Hello, good morning everyone, and let's start chapter number first of electric charge. I have already sent you some photographs of chapter number one that consists electric charge and electric field, and their numericals are also given in that one book. But we will study in this one the basics of electric charge and their properties. So you know it very well, that is electric charge. What is the electric charge? Charge is, it is of two type. It is of two types. The charge is, first is, we know that it is of two type. We have positive charge and a negative charge. The force between the two charges, you also know that the force between the two opposite charge is attraction force. Attraction. And if the charges are similar, for example, the positive and positive charge or negative charge, then the force of is in between these two charges is repulsion. If the charges are similar, then the force is a repulsion. And if the charges are opposite, then the force between the two opposite charge is a force of attraction. In both the case, force is repulsion. Force is repulsion. So we know that we have two type of electric charge. One is of positive charge, second is of negative charge. And whenever we have two similar charges, either two positive charge or either two negative charges, then the force between them is repulsion. If the charges is opposite, then the force between them is a attraction. Okay, number two, we know that what are the basic properties of electric charge. So the basic property of electric charge is, first off, is additivity. Additivity means that the charge can be added or charge can be subtracted. How? Let's see. For example, you have a 5 positive charge, okay, and a 2 positive charge. Okay, and what happened if these charge can be added algebraically? So the net charge is equal to, if it is added, then net charge is equal to 7. Okay, suppose the charge is negative. This, we have a 5 positive charge and a 2 is of a negative charge. Then what is the net charge? Net charge is 5 minus 2 is equal to 3 positive charge. Means 2 negative charge will subtract from the plus 5 charge, and the net charges is positive 3. So it means that charges can be added or subtracted algebraically. We can say it is additivity property of electric charge. Number two is that quantization. The quantization means that the charges can be charges not have any fractional value. It has fixed value. It has fixed value, and all kind of body consist of number of charges. Okay, and we have formula for this is Q is equal to plus minus N into E. You know that all kind of body or material, okay, their size may be a small or may be a large. Okay, so for example, this one marker. This marker is an object which consists number of electrons, where N represents number and E represents electrons, and Q is the total charge. Some bodies have small number of electric charge. Because their body is small, so their N number, N is the natural number, N number, number of electrons are less. If the body is large, then the body may have a large value of N. So the charges have fixed value, and that fixed value of electric charge is already given here. So you should always remember that the values of electric charge E is equal to plus minus 1.6 into 10 raised to power minus 19 coulomb. So this is the value of electric charge, for example, E. The charge may be a positive or may be a negative, but it has fixed value, which is 1.6 into 10 to power minus 19 coulomb.
Number one. Number two, the charge doesn't have a fractional value. Fractional value means that the charge have a value of n number of electron. मतलब कि इसमें 5 electron हो सकते हैं, 10 हो सकते हैं, 50 हो सकते हैं, maybe 100. But it is not possible that electron have a 3 by 2 or 1 by 2 or 5 by 3 like this. This fraction value is not possible. Okay. So the charge consists n number of electrons. Anybody have, maybe have a electron 1, 2, 5, 100, maybe whatsoever. But the body cannot have a value of fractional value. 1 by 2, 3 by 2, 5 by 2, no. मतलब बॉडी में जितना भी चार्ज होगा वो n नंबर के हिसाब से होगा, उसमें कोई फ्रैक्शन वैल्यू वाली कोई भी बात ऐसी नहीं होगी. सो दिस वन इज नोन एज क्वांटाइजेशन. थर्ड प्रॉपर्टी इज अ कंजर्वेशन. सो व्हाट इज कंजर्वेशन? लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज. ठीक है, सो इसमें आएगा हमारे पास लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज. यू नो द डेफिनेशन वेरी वेल. व्हाट इज द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी? ठीक है, आप शुरू से ही पढ़ते आए हैं कि लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. आई थिंक 7-8 से आप स्टार्ट हो जाते हो. ठीक है, सो एनर्जी कैन नॉट बी क्रिएटेड नॉट इट डिस्ट्रॉयड कैन बी कन्वर्टेड फ्रॉम वन फॉर्म इन टू अनदर. ठीक है, जैसे एनर्जी कैन नॉट बी क्रिएटेड नॉट डिस्ट्रॉयड, it can be converted from one form into another. Similarly, we have conservation of charge. Charge cannot be created nor it destroyed. It can be converted from one form into another form. Okay, for example, I have this one, a marker. It is made up of plastic. Okay? If we rub this one plastic marker with the hair, ठीक है, सो अगर आप इसको हेयर के साथ रब करोगे देन व्हाट विल हैपन? सपोज, ठीक है, बिफोर रबिंग, फर्स्ट ऑफ ऑल अंडरस्टैंड दैट बिफोर रबिंग दिस मार्कर कंसिस्ट, सपोज दैट इट कंसिस्ट थाउजेंड्स ऑफ पॉजिटिव चार्ज एंड नेगेटिव चार्ज. ठीक है, इसके ऊपर 100 पॉजिटिव चार्ज है और 100 ही कौन सा चार्ज है? नेगेटिव. अब अगर इसमें बिकॉज द नंबर ऑफ पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज इज इक्वल, सो देर इज नो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन. सो नेट चार्ज इस पे कितना होगा बताइए? इस मार्कर पे 500 चार्जेस है पॉजिटिव और 500 चार्जेस है नेगेटिव. बताइए व्हाट इज द नेट चार्ज ऑन दिस मार्कर? बताइए, हमने अभी अप्लाई किया था यहाँ पे द एडिटिव नेचर. देखिए 500 पॉजिटिव चार्ज एंड ऐड कर दो उसमें कौन सा 500 नेगेटिव चार्ज, नेट चार्ज कितना आएगा? यस, जीरो. इफ दिस नेट चार्ज, मतलब नेट चार्ज तो उसमें उतना ही होगा, मतलब टोटल द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन उसमें जीरो हो गए. फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जीरो है बट नेट चार्ज रिमेन जो होगा दैट इज ऑफ 1000 ही है. चार्ज तो उसमें 1000 ही है बट 500 पॉजिटिव है 500 नेगेटिव है, सो फोर्स ऑफ उसमें कौन सी होगी? अट्रैक्शन. तो टोटल नेट चार्ज उसमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगी दैट इज ऑफ जीरो. मतलब ये चार्ज किसी को भी अट्रैक्ट नहीं करेगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इसमें जीरो होगी. ठीक है, so if we rub this one with any kind of hair, okay, then what happen? अगर हम hair के साथ इसको rub करते हैं तो what happen? The charge is transferred from one body to another body, and after rubbing what happen? Their positive charge transferred to the hairs, okay, and from here negative charge is given back to this one marker, and the net this charge this marker becomes नेट नेगेटिव चार्ज विल बी मोर एज कम्पेयर टू नेट पॉजिटिव चार्ज. इसके अंदर जो पॉजिटिव चार्ज था वो सारा ट्रांसफर हो गया हेयर्स में, और हेयर के पास जितना नेगेटिव था वो सारा इसमें ट्रांसफर हो गया. ठीक है, सो व्हाट हैपन एट द एंड? अगर इसमें नेगेटिव पॉजिटिव चला जाए और नेगेटिव आ जाए, फॉर एग्जाम्पल 200 ही आ जाए. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल 200 में से इसका पॉजिटिव रह गया बाकी, और एड अप करके -300 इसने, और बाय रबिंग
इसके पास आ गया। अब बताइए इसके पास नेट कौन सा चार्जेस होगा, नेगेटिव के पॉजिटिव? नेगेटिव 200 है, दिस वन बिकम्स नेगेटिव 800, 200 नेगेटिव 800 कितना आ गया, -600। तो इसके पास नेट कौन सा चार्जेस आ गया, नेगेटिव। अगर नेगेटिव चार्ज आ गया तो हम इसको बोलेंगे चार्ज बॉडी। If we said this one is a charged body, it means that now it have a force of attraction. अगर हम इसके पास कोई छोटे छोटे कागज के टुकड़े हम रखते हैं, ठीक है, after rubbing 2 or 5 minutes with the hairs, तो आप देखेंगे कि छोटे छोटे जो कागज के टुकड़े होंगे that consist of equal number of charges, positive or negative, but this body can have more number of negative charge. So इस ये क्या करेगा, उस सब भी स्मॉल पीसेस ऑफ पेपर्स को क्या करेगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, जिससे वो सारे के सारे उसको पास लाएंगे, वो सारे के सारे उसके साथ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के कारण एड अप हो जाते हैं, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के कारण। सो वी कैन मेक द बॉडी, सो व्हाट हैपन, चार्ज नॉट क्रिएटेड और नॉट इट इज डिस्ट्रॉयड, इट इज सिंपली ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन बॉडी इनटू अनदर। सो इट मीन्स दैट चार्ज का पिछला लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। Next property of electric charge is that similar charge repel each other and opposite attract each other. ठीक है, you know it very well. हमने starting में पढ़ा था। Next हमारे पास charge have fixed value. ठीक है, तो charge के पास fixed value होगी। जितने number of electrons होंगे और electron की एक fixed particular value है हमारे पास this one. ठीक है, तो जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे उसको मल्टीप्लाई विद दिस फिक्स्ड वैल्यू और उसके उतने पास क्या आ जाएगा, उसकी चार्ज की वैल्यू। ठीक है, नाउ यू, अब हम स्टार्ट करते हैं। वी हैव अ क्विक, एक हमने और टॉपिक पढ़ना है, उसमें आता है हमारे पास टू काइंड ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज। तो हमने बेटे आपने आपके पास जो हमने कुछ फोटोज भेजी हैं, ठीक है, चैप्टर ऑफ फर्स्ट की, तो उसमें आप गौर कीजिए। एक आपके पास आएगा पेज नंबर वन, चैप्टर नंबर वन का पेज नंबर वन निकाल दीजिए सबसे पहले। सो फर्स्ट ऑफ ऑल दैट कंसिस्ट फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी। सो व्हाट इज फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी? फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी इज दैट इलेक्ट्रिसिटी विच इज प्रोड्यूस्ड इन ए बॉडी बाय फ्रिक्शन, बाय रबिंग। तो बाय रबिंग यू कैन सिंपली ट्रांसफर द चार्जेस फ्रॉम वन बॉडी टू अनदर बॉडी, और बाय रबिंग, ठीक है, क्या आएगा, चार्जेस ट्रांसफर। और जैसे चार्जेस ट्रांसफर होएगा, वन बॉडी बिकम्स पॉजिटिवली चार्ज, अनदर बॉडी बिकम्स नेगेटिवली चार्ज, एंड दैट बॉडी बिकम्स ए चार्ज बॉडी। तब उस बॉडी के पास की जो प्रॉपर्टीज होगी वो चेंज हो जाएंगी, दैट वी कॉल दैट बॉडी इज कॉल्ड एज ए चार्ज बॉडी। और वो चार्ज बॉडी ही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन करेंगे। ठीक है, सो फर्स्ट इज फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी। ठीक है, ये बड़ा ही बेसिक कंसेप्ट है, अभी ज़्यादा डिटेल में करने की जरूरत नहीं है। सो फर्स्ट इज फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी। आगे चलिए, आपके पास आएगा व्हाट इज इलेक्ट्रिक चार्ज, पेज नंबर वन के ऊपर ही दिया है। सो आप अंडरलाइन कर लो उसकी डेफिनेशन, डेफिनेशन को आप अंडरलाइन कर लो और आप उसके नोट्स बना लो आप। ठीक है, जो जो मैं आपको बताई जा रहा हूँ आपने एक रजिस्टर लगा लो, उस रजिस्टर के ऊपर जो डेफिनेशन, उसकी प्रॉपर्टीज, उसके एसआई यूनिट और उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल, वो सारे हम सॉल्व करेंगे। और जैसे जैसे सॉल्व करते जाएंगे, पढ़ाते जाएंगे, चलते जाएंगे, आप देखोगे 2-4 दिनों के अंदर अंदर ही आपके बहुत अच्छे नोट्स तैयार भी हो जाएंगे। ठीक है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल स्टार्ट कीजिए डेफिनेशन विद इलेक्ट्रिक चार्ज। आप देख लो, इलेक्ट्रिक चार्ज इज इंस्टेंटिव प्रॉपर्टी ऑफ एलिमेंट्री पार्टिकल ऑफ मैटर विच गिव राइज टू इलेक्ट्रिक फोर्स बिटवीन वेरियस ऑब्जेक्ट। इट्स हैव फिक्स्ड वैल्यू ऑफ ए इज इक्वल टू 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम। ठीक है, आगे चलिए पेज नंबर टू। नाउ आई एम ऑन पेज नंबर टू। नेक्स्ट इज इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज। अब देखिए, द चार्ज नॉट ट्रेवल फ्रॉम वन टू अनदर, चार्ज इज नॉट इन मोशन। ठीक है, सो दैट वी कॉल सच काइंड ऑफ चार्ज जो हम फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी से प्रोड्यूस करते हैं, जस्ट सिंपली चार्ज ट्रांसफर करते हैं फ्रॉम वन टू अनदर, सच टाइप ऑफ चार्ज इज नाउन एज इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज। द चार्ज विच इज एट रेस्ट, द चार्ज विच इज एट रेस्ट इज नाउन एज इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज। एक होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक, एक होगा डायनामिक,
or we call it is also a kinetic. Kinetic mean a motion. A static mean is at rest. That charge which is at rest, that is known as electrostatic charge. And the charge which is in motion, for example, electricity. In electricity, you know that what happened? The charges are the electron travel from negative to positive, and the electricity travel from positive to negative, opposite directions of that. In that cases, the electron is not at rest. Electron is in motion. Okay, but in case of this one, for example, a marker, body, or anything which is at rest, that consists a charge which is at rest, that is known as electrostatic charge. आगे चलिए. Next is therefore you have a two type of electric charge. The two type of electric charge mean the charges of positive and negative charge. The positive and negative charge, you know it very well. Positive charge कौन से होते हैं? A negative charge. Positive charge हो गए जैसे negative तो electron हो गया और positive क्या हो गया? Proton हो गया. ठीक है? Proton भी हैं और भी बहुत सारे हैं. So electron और proton और we have a एक इलेक्ट्रॉन होता है, एक होता है पॉजिट्रॉन भी होता है. ठीक है, दैट कंसिस्ट बट हैव सेम वैल्यू, सेम वैल्यू, दैट इज 1.6 × 10⁻⁴. ठीक है, सो दैट कंसिस्ट नेगेटिव चार्ज, इलेक्ट्रॉन हो गया तो वो हो जाएगा पॉजिट्रॉन. सो वी हैव टू काइंड ऑफ चार्ज, पॉजिटिव एंड नेगेटिव, बोथ हैव फिक्स्ड वैल्यूज व्हिच इज 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम. और उसके बाद आइए, ये फिक्स्ड वैल्यू होगी और ये उसकी क्या होगी आगे, इलेक्ट्रिक चार्ज की सब क्या है, 5 की 5 क्या है, प्रॉपर्टीज. ठीक है, तो ये प्रॉपर्टीज आपने याद रखनी है. ठीक है, एग्जाम में अक्सर आपको ना सेम पूछ लेते हैं, राइट एनी टू प्रॉपर्टीज ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज, तब उसमें से एंड फ्रॉम एनी 5 यू कैन राइट डाउन एनी टू प्रॉपर्टीज, 2 or 3 प्रॉपर्टीज, 1 या 2 नंबर में आ जाएगा. चलिए नेक्स्ट करते हैं. नेक्स्ट वी हैव पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज. ठीक है, यू हैव गिवन, आपको पिक्चर है, ठीक है, फोटोग्राफ्स आपके ऑलरेडी पास हैं, उसमें आपको दिया होगा टेबल 1.1. तो वो टेबल 1.1 जो है वो आपने लर्न करना है थोड़ा सा. उसमें आपके पास आएगा कि ग्लास रॉड व्हेन एवर रब विद सिल्क क्लॉथ, तो ग्लास रॉड के पास कौन सा चार्जेस आएगा, नेगेटिव के पॉजिटिव, नेगेटिव. एंड सिल्क क्लॉथ के पास, सॉरी, ग्लास रॉड के पास आएगा पॉजिटिव और सिल्क क्लॉथ के पास कौन सा आएगा, नेगेटिव चार्ज. सिमिलरली ए फनल और कैट स्किन और एबोनाइट रॉड, वुलन क्लॉथ है और दूसरा है एम्बर रॉड, और वुलन कोट है प्लास्टिक सीट और वुलन कारपेट विद रबर शूज. सिंपल सी बात है बेटा, आपको ना एक एग्जाम्पल दे देंगे, एक पेयर दे देंगे आपको. ठीक है, इस टेबल में से जो पेयर होगा उस पेयर में आपको बोलेंगे कि विच ऑफ द बॉडी कंसिस्ट पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज. फॉर एग्जाम्पल आपको बोल देंगे ग्लास रॉड और सिल्क व्हेन एवर रब विद ईच अदर, विच चार्ज, नेम द चार्ज दैट इज प्रोड्यूस्ड इन द ग्लास रॉड और नेम द चार्ज विच इज प्रोड्यूस्ड एट सिल्क क्लॉथ. तो आपने बताना है सिल्क क्लॉथ कंसिस्ट नेगेटिव चार्ज एंड ग्लास रॉड कंसिस्ट पॉजिटिव चार्ज. तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपको ना रीजनिंग वाले आएंगे बीच में, तो वो सीधे सीधे क्वेश्चन एक्सपेक्ट मत कीजिए. प्लस टू का पेपर बड़ा डिफिकल्ट सा आ रहा है आजकल. ठीक है, तो वो CBSE हो, SSE बोर्ड हो, कोई भी बोर्ड हो, तो आपने ऐसा नहीं है कि बस पढ़ लिया तो सब कुछ आ गया. आपको क्वेश्चन बीच बीच में से कंसेप्चुअल रीजनिंग वाले पूछेंगे, तो वो भी आप पॉइंट ऐड अप करते जाओ. ठीक है, सेकेंड वी विल स्टार्ट फ्रॉम, यस, कंडक्टर एंड इंसुलेटर्स. You know what is conductor and insulator? आपको आता ही है. ठीक है, conductors are those which conduct electricity and insulator which doesn't conduct electricity. Is that is known as insulators. एक हमारे पास semiconductors भी होते हैं which have both the properties of which properties lies in between conductor and insulators. Okay, and that's why the semiconductor example is silicon, germanium. Conductor के example ले लो आप, silver है, copper है, ठीक है, आयरन, गुड मेटल्स, एंड इंसुलेटर अपर ग्लास वुड, दीज ऑल आर इंसुलेटर्स थ्रू विच द इलेक्ट्रिक करंट डजंट पास. ओके, ज़्यादा नहीं करना, आगे चलिए.
आपके पास आएगा नेक्स्ट इज इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन. व्हाट इज इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन, क्या होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन. सो लेट्स स्टार्ट इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन. ये प्रॉपर्टीज आपने नोट कर लेनी है, ठीक है. जो आपने नोट करना है वो है फर्स्ट ऑफ ऑल इलेक्ट्रिक चार्ज की डेफिनेशन, नंबर टू इसकी फाइव प्रॉपर्टी, नंबर थ्री द टेबल दैट इज 1.1. ठीक है, टेबल ये इतना पार्ट आप पहले उसको कंप्लीट कर दो. चलिए नेक्स्ट हमारे पास आएगा इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन. देखिए इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन, ठीक है. इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन में क्या होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन, इंडक्शन का मीनिंग हमेशा याद रखिए, इंडक्शन मीन्स दैट विदाउट टचिंग, विदाउट टचिंग व्हेन एवर द बॉडी इज इलेक्ट्रोस्टैटिक. मीन्स सपोज यू हैव ए वन ऑफ बॉडी, ठीक है. दिस इज ए बॉडी विच कंसिस्ट पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज रैंडमली, ठीक है. फर्स्ट ऑफ ऑल द बॉडी कंसिस्ट ए रैंडम चार्ज, ठीक है, रैंडम है, ठीक है. सपोज दिस बॉडी कंसिस्ट 100 चार्ज, चार्ज तो क्या वो वैल्यू कितना है, चार्ज इसके पास कितना है 100. अब मैंने इस बॉडी को क्या करना है बेटे, इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन इस मेथड से. सो सिंपली वी हैव अ बॉडी, सपोज वी हैव ए चार्ज बॉडी, चार्ज बॉडी है ए बॉडी विच इज चार्ज, तो इसमें चार्ज बॉडी होगी, तो चार्ज बॉडी को हम क्या कहते हैं, द बॉडी विच कंसिस्ट ओनली वन काइंड ऑफ चार्ज, द बॉडी विच कंसिस्ट ओनली वन काइंड ऑफ चार्ज इज नोन एज ए चार्ज बॉडी. सो इफ दिस इज अ चार्ज बॉडी एंड दिस बॉडी कंसिस्टेड ऑल द पॉजिटिव चार्ज, व्हाट विल हैपन व्हेन एवर दिस चार्ज बॉडी ब्रिंग्स वेरी नियर टू दिस सेकेंड बॉडी बी. अगर हम इस चार्ज बॉडी को इसके पास लाएंगे, व्हेन एवर दिस बॉडी इज नॉट वेरी नियर टू दिस वन बॉडी, देन व्हाट हैपन, चार्ज तो था वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड था, ठीक है, पॉजिटिव और नेगेटिव, नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन थी, आपस में सेट थे, बट आउट ऑफ साइट पे उसके ऊपर कोई चार्जेस नहीं था. बट व्हाट हैपन एज वी ब्रिंग्स ए चार्ज बॉडी वेरी क्लोज टू द सेकेंड बॉडी, तो क्या होगा बताइए, क्या होगा, ये सारे के सारे पॉजिटिव चार्ज हैं, ये सारे के सारे पॉजिटिव चार्ज जैसे ही इसके पास जाएंगे, देन व्हाट हैपन, ये पॉजिटिव पॉजिटिव में कौन सी पहुंच सकती है, रिपल्शन. ये सारे के सारे चार्ज चले जाएंगे, भाग जाएंगे इससे दूर, ठीक है, क्यों, क्योंकि फोर्स कौन सी है, रिपल्शन. अब इसके पास कौन से आएंगे, नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन्स, ये नेगेटिव चार्ज इसके पास है, क्यों आएंगे, क्योंकि फोर्स कौन सी होगी, अट्रैक्शन. इफ द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, बिकॉज ऑफ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, देन व्हाट विल हैपन, जैसे ही उसको पास लाते हैं तो फिर क्या होता है, ये सारे पॉजिटिव है, सारे के सारे नेगेटिव इधर आ गए इसके पास, इकट्ठे हो गए जी, ठीक है. और सारे के सारे पॉजिटिव किस साइड चले गए, इस साइड चले गए, क्यों चले गए, बिकॉज फोर्स ऑफ रिपल्शन, ठीक है. अब बताइए नाउ इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन, सो विदाउट टचिंग आई मेक द बॉडी ए चार्ज बॉडी. नाउ हियर इन दिस पार्ट देयर इज नेट नेगेटिव चार्ज एंड ऑन दिस साइड देयर इज नेट पॉजिटिव चार्ज, ठीक है. सो वी कैन ऑल्सो मेक दिस बॉडी ए चार्ज बॉडी, दैट इज हाउ, कैसे हम ऐसे करते हैं कि जैसे ही उसके पास कोई चार्ज बॉडी, फॉर एग्जाम्पल ए नेगेटिव चार्ज हो, यहां से एक और वो ऑब्जेक्ट ले, सपोज एक और ऑब्जेक्ट लिया, सबसे पहले हमने चार्ज को क्या कहते हैं, पोलैरिटी, पोलैरिटी बना दी, पॉजिटिव एक तरफ और नेगेटिव सारे एक तरफ. अब क्या होगा, इफ दिस बॉडी इज ऑफ नेगेटिव चार्ज हो, मान लो एक बॉडी आई जिसमें जिसके पास कौन सा है, नेगेटिव चार्ज, अगर नेगेटिव चार्ज को मैं हल्का सा इसके साथ क्या करूंगा, टच, टचिंग से क्या होगा, इस सारा का सारा नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज किस में टच चला जाएगा, नेगेटिव के पास. अगर यहाँ पर टोटल चार्ज था 100, यहाँ पे था हो गया जी 50
और यहां पर भी कितना है 50, ये 50 चार्ज सारा ट्रांसफर किस तरफ हो जाएगा, सेकंड बॉडी के पास बाय टचिंग। अब जैसे ही थोड़ा हल्का सा टच किया जी, सारा का सारा चार्ज ट्रांसफर हो गया इसमें। जैसे ही सारा का सारा चार्ज इसमें ट्रांसफर हो गया, देन व्हाट हैपेंड, ये इस बॉडी को हम फिर दूर ले जाएंगे, और जैसे ही ये ट्रांसफर हो गया उस साइड, और यहाँ फिर पीछे क्या बच गया, कौन सा चार्ज फिर पीछे बच गया, नेगेटिव, और वो सारा का सारा नेगेटिव बाद में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाता है। ठीक है, सो थ्रू दिस मेथड वी कॉल इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन, मतलब टू मेक द पोलैरिटी ऑफ पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज विदाउट टचिंग विद द हेल्प ऑफ एनी चार्ज बॉडी इज नोन एज इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन। चलिए, यू हैव गिवन, दिस इज एट द टॉपिक ऑफ 1.7 इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन। सो नेक्स्ट इज, आगे चलिए, आपका नेक्स्ट टॉपिक है पेज नंबर, नाउ आई एम एट पेज नंबर 6 आपके पास आ गया, बेसिक प्रॉपर्टी ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज। सो व्हाट आर द बेसिक प्रॉपर्टी ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज, वो हमने सब पढ़ लिया है। ठीक है, सो प्रॉपर्टीज आपका क्लियर हो गया है। नेक्स्ट चलिए, नेक्स्ट हम बात करते हैं अब न्यूमेरिकल की, थोड़ा से न्यूमेरिकल भी हम ट्राई करते हैं। सो लेट्स स्टार्ट, ये सारा का सारा बेसिक है, अभी इसमें जो भी हमने पढ़ा है इसमें से एग्जाम में बहुत लिमिटेड सा क्वेश्चन आता है, दिस इज नॉट मच इम्पॉर्टेंट, बट दिस इज वेरी बेसिक नॉलेज, यू मस्ट नो हाउ इट इज हैपन। ओके, सो लेट्स स्टार्ट, फर्स्ट क्वेश्चन इज Which is bigger, a coulomb or a charge on an electron? ठीक है, sorry, which is bigger? आप बताइए, एक question है, one coulomb, ये बड़ा है, और one charge, ये बड़ा है, बताइए कौन सा बड़ा है? So you know one coulomb is bigger, jump it, this one is bigger, which is 1.6 into 10 to the minus 19 coulomb. You know it very well, one charge ke paas value kitni hai, 1.6 into 10 to the minus 19 coulomb mein liye, theek hai, agar yahan se from this statement if we find the value of coulomb, agar coulomb ka value nikalna ho to kaise nikalenge, coulomb ko yahan rehne do और बाकी सब वैल्यूज को दूसरी साइड ले जाओ, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, ऐसे इलेक्ट्रॉन इक्वल टू 1.6 इनटू 10 टू पावर 19 कूलम, वी कैन राइट दिस वन एज इट इज। ठीक है, 10 टू पावर 19 है, उधर लेके जाइए तो क्या बनेगा, इसको उधर लेके जाइए और इसको भी इसके नीचे डिवाइड कर दो, तो यहाँ बच जाएगा 1 कूलम, मीन 1 कूलम इज इक्वल टू, ये उधर गया तो बन गया 10 टू पावर 19, ये इसके नीचे डिवाइड हो गया, विच इज 1.6 इंटू ई। अब और इसको सॉल्व कर लो, और सॉल्व करेंगे ये वैल्यू बन जाएगा, ये हम इसको ऐसा कर सकते हैं 1 और 1.6 इंटू 10 टू पावर 19 ई, 10 टू पावर 19 है। ठीक है, अगर हम यहाँ पे एक 10 ले लें, देन व्हाट विल हैपन, यहाँ पे 10 ले लें, यहाँ पे बन जाएगा 80, और इसका एक पॉइंट ये है 1.6, इसका पॉइंट खत्म कर दो, ये नीचे चला जाएगा, वो नीचे आके चल जाएगा और ऊपर 100 हो गया। ठीक है, अब 100 और 16 को हमने कट करना है, कट करके जो हमारे पास वैल्यू आती है लास्ट में, दैट वैल्यू इज 6.25 into 10 to power 80, मतलब 1 coulomb is equal to electron। ठीक है, now you tell me कि a 1 coulomb के पास कितने इलेक्ट्रॉन है 10 raised to power 18, मतलब बहुत ज्यादा वैल्यू है, तो 6.25 to 10 to power 18, ये 18 है पॉजिटिव, और ऊपर इलेक्ट्रॉन के पास वैल्यू कितनी है -19, बहुत कम। सो क्लियरली वन कोलम कंसिस्टर इज मच बिगर एज कंपेयर टू वन
इलेक्ट्रॉन्स. सो ये आपका आंसर आ जाएगा. एनी प्रॉब्लम, एनी डाउट? नो. ठीक है. सो क्वेश्चन था आपके पास, विच इज बिगर, वन इलेक्ट्रॉन और वन कोलम? सो योर आंसर इज वन कोलम इज मच मोर बिगर एज कंपेयर टू वन इलेक्ट्रॉन. यू विल स्टार्ट फ्रॉम द वैल्यू ऑफ वन इलेक्ट्रॉन and from one electron you can find the values of one coulomb. ठीक है, तो one coulomb की value आपने ऐसे निकाल के last में बता दी. Question number two. Question number two is a comb drawn through a person's hair on a dry day causes 10^22 electron to leave the person's hair and stick to the comb. Calculate the charge carried by the comb. Simple सी बात है, देखिए कि एक कॉम्ब है, उसको हेयर्स में ठीक है घुमाया, तो हेयर्स में कॉम्ब को लगाएंगे क्या होगा? फ्रिक्शन. कंघी को बालों में जब फेरते हैं तो बाय फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस इज सिंपली ट्रांसफर्ड फ्रॉम हेयर टू कोलम एंड कोलम टू हेयर. एंड द क्वेश्चन इज दैट कि ड्राई डे है एंड 10^22 इलेक्ट्रॉन टू लीव द पर्सन हेयर. तो पर्सन के हेयर में से 10^22 इलेक्ट्रॉन लीव हो गए, मतलब नेट पॉजिटिव चार्ज हो गया, उसने लॉस किया ना हेयर ने 10^ हेयर ने टोटल जो थे उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एंड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना 10^22 क्या किया, गेन किया है कि लॉस किया है? लॉस किया, लीव द हेयर एंड स्टिक टू द कोलम, तो किस पे एड हो गए? उसके पास, कॉम्ब के पास. कैलकुलेट द चार्ज कैरिड बाय द कॉम्ब. अब बताना है कि कॉम्ब के पास कितना चार्जेस है. तो आपको पता है चार्ज का फॉर्मूला दिया था, सिंपल सा ये बना, क्या इज इक्वल टू चार्जेस कितना होता है बेटे, क्या इज इक्वल टू एन इंटू ई, जितने नंबर ऑफ होंगे इलेक्ट्रॉन्स मल्टीप्लाई बाय चार्ज. तो बताइए कितना होगा, यू नो दैट. ठीक है, तो कर लो बेटे इसको. यू नो द वैल्यूज ऑफ एन, यू नो द वैल्यू ऑफ ई. ई का वैल्यू कितना आता है, ये लिखा हुआ है ई का वैल्यू, ये भी मल्टीप्लाई कर दो. सो क्यू इज इक्वल टू एन विच इज 10^22 इंटू ई विच इज 1.6 इंटू 10^-19 कूलम. ट्वेंटी टू है, 10^2 है, तो क्यू का वैल्यू कितना हो गया 1.6 इंटू 10^3 कूलम. ये चार्ज क्या हो गया, एज द कॉम हैज एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन. ठीक है, द चार्ज ऑन कॉम इज, द चार्ज ऑन कॉम इज 10^2 is 1.6 into 10^-3 coulomb. ठीक है, so the comb has excess of electron क्योंकि comb ने इलेक्ट्रॉन लिए हैं. अगर इलेक्ट्रॉन लिए हैं तो क्या होगा, उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा. ठीक है ना, उसने लॉस किया है तो वो पॉजिटिव हो गया, comb ने गेन किया है तो वो हो गया नेगेटिव. नेगेटिव है तो कितना वैल्यू आ जाएगा, नेगेटिव. नेगेटिव किस लिए, क्योंकि ये गेन किया उसने कॉम के पास. द कॉम हैज एक्सेस चार्ज 1.6 इनटू 10^-3 सॉरी 10^3 कूलम. दिस इज क्वेश्चन नंबर 2. ठीक है, एग्जांपल नंबर 3rd and 4 एंड प्रॉब्लम फॉर प्रैक्टिस व्हिच इज गिवन एट पेज नंबर 1.7 इज फॉर योर प्रैक्टिस. ठीक है, आपने इसको सॉल्व करना है. ठीक है, सॉल्यूशन इज आल्सो गिवन, सम सॉल्यूशन इज ऑलरेडी गिवन. ठीक है, स्टिल कुछ नहीं होगा आपसे तो मैं आपको कल ये वाले क्वेश्चन करवा दूंगा, बट दिस इज योर होमवर्क फॉर टुडे. ओके, चलिए नेक्स्ट इज कंजर्वेशन ऑफ चार्ज. लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, वी हैव ऑलरेडी स्टडीड दिस टॉपिक दैट चार्ज कैन नॉट बी क्रिएटेड और नॉट इट डिस्ट्रॉयड, इट कैन बी कन्वर्टेड फ्रॉम वन फॉर्म इनटू अनदर फॉर्म. सो लेट्स स्टार्ट. ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास कंजर्वेशन ऑफ चार्ज.
ये हमने किया है, एक और एग्जांपल इसकी कर लेनी कोई ना कोई। नेक्स्ट है हमारे पास द डिफरेंस बिटवीन इलेक्ट्रिक चार्ज एंड मास। इलेक्ट्रिक चार्ज एंड मास में क्या डिफरेंस है, ठीक है। चार्ज कितने टाइप्स के होते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है, और मे बी ए जीरो, बट मास ऑफ द बॉडी कैन नॉट बी जीरो, सो इट इज ऑलवेज पॉजिटिव, मास इज ऑलवेज पॉजिटिव, मास कैन नॉट बी नेगेटिव। नेक्स्ट इज इलेक्ट्रिक चार्ज इज ऑलवेज क्वांटाइज, इलेक्ट्रिक चार्ज की वैल्यू हमेशा क्वांटाइज होती है, दैट इज क्यू इज इक्वल टू एन ई, ठीक है, एंड वो फ्रैक्शनल वैल्यू में नहीं होता, और चार्ज की वैल्यू नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन मल्टीप्लाई बाय द वैल्यूज ऑफ वन इलेक्ट्रॉन के साथ होती है। एंड क्वांटाइजेशन ऑफ मास इज नॉट येट एस्टैब्लिश, मास में कोई एस्टैब्लिशमेंट नहीं है। सो यू हैव गिवन 6 to 7 इसके डिफरेंस दिए हैं, ये आपने खुद तैयार कर लेने हैं। नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हमारा स्टार्ट हो गया है, दैट इज कूलम्स लॉ, वेरी इंपॉर्टेंट, लेट्स स्टार्ट। कूलम्स लॉ ऑफ इलेक्ट्रिक फोर्स, आप पढ़िए इसको, कूलम्स लॉ ऑफ इलेक्ट्रिक फोर्स, ठीक है। एंड कूलम्स लॉ ऑफ इलेक्ट्रिक फोर्स स्टेट्स दैट whenever the force of attraction, the Coulomb's law of electric force, definition bata de, so start writing definition, so definition pehle samajh lijiye, what is the definition, definition of Coulomb's law is that the force of attraction or repulsion between the two charge is directly proportional to the their product of masses, and number two, and the force is inversely proportional to the square of distance between them. Kaise? Let's see. Suppose you have two charges, Q1 and Q2. If the charges are of same charges, suppose same hai, jahan wo same kar lo, positive and positive, both the charges are same charges. If the charges is same, mean positive positive, bataiye force kaun si hogi isme? The force क्या होगी, attraction के repulsion, yes, force होगी repulsion, but the question is that force कितनी होगी, तो वो force का value कितनी होगी, वो net force आपको कौन सा ला दे रहा है, Coulomb's law of electrostatic force, he said that first force is directly proportional to product of their charges, product क्या आएगा, दोनों को add कर दो, Q1 and Q2, product of their charges. तो जितना charges इसमें इनका होगा उतनी ही ज्यादा क्या होगी, force. Number two. This is number one. Number two is second is the distance between Q1 and Q2 is d. D is the distance. And force is inversely proportional to scale. Inversely scale means that this inversely proportional to the distance square. So if the distance d is very very large, if d is very large, then force is small. ये inversely proportional है, it means that एक का value ज़्यादा होगा दूसरे का कम, और एक का कम होगा दूसरे का ज़्यादा. Directly proportional में होता है, अगर एक की value increase हो रही है, second का value भी ना increase हो रहा है. So it is direct inversely proportional and this one is directly proportional. ठीक है? So if d distance is increased, तो उनकी जो force होगी वो क्या होगी, decrease. अगर ये distance हो जाएगा decrease, charges pass आ जाएंगे, then force क्या हो जाएगी, increase. ठीक है? So this one equation number one, this one equation number two. If we add these two equation, then you know that F is equal to बन जाएगा F proportional to Q1 Q2 upon d square. Now proportionality sign just jab bhi khatam hoga, whenever we finish this one, some constant always come, and that constant is F is equal to small k, k is a constant, is Q1 Q2 upon d square. If the value of constant k is the value of k ka value kitna hota hai, remember this one, which is 9 into 10 to power 9 into 10 to power 9 into 10 to power 9, ठीक है,
And we also know that man nine. What is k? अब जो constant होता है k. This constant is also known that electrostatic force constant. Electrostatic force constant. अब ये भी बात है बेटे कि ये constant k का बहुत important role है. Important role कैसे है? वो ऐसे कि अगर if you have two charges Q1 and Q2 तो उनकी फोर्स कितनी हो रही है, तो ये इस पे भी डिपेंड कर रहा है कि बेटे इन दोनों के बिटवीन में मीडियम कौन सा है. व्हाट इज द मीडियम? अगर यहाँ पे मैं कोई एक सिंपल मीडियम, फॉर एग्जांपल एयर है, ठीक है, एयर में इसकी फोर्स क्या होगी? ज़्यादा. अगर मैं कोई सेकंड थिक मीडियम यूज़ कर लूँ, फॉर एग्जाम्पल वाटर, फॉर एग्जाम्पल ऑयल, मे बी ए जेली और मे बी ए ग्रीस, देन देयर इज सर्टन काइंड ऑफ मटीरियल. If I place between these two charges, then what happen? उसका जो force होगा, force between the two charges will decrease. ठीक है? So it is maximum. So in case of air and in case of medium, their force will decrease. तो ये आपको कौन बताएगा कि इसमें air है जहाँ फिर air और vacuum में क्या use करते हैं और medium में क्या use करते हैं? उसके लिए अलग से दो properties होंगी, which is of k. अब k का वैल्यू करें. व्हाट इज k? तो k का वैल्यू आप याद रखिए, दिस स्मॉल k वैल्यू इज इक्वल टू, ये आप याद रखना है, दैट इज 1.4. इसकी वैल्यू कितनी होती है? इज इक्वल टू 1.4 पाई एप्सिलॉन नॉट. k का वैल्यू कितना है? 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट. ये एप्सिलॉन नॉट आपको बताता है, this epsilon naught is called as a permittivity of free space. ठीक है, permittivity of free space. तो permittivity of free space mu naught for air or a for vacuum. मतलब कि जब हमारे पास these two charges are placed और उनके between जो medium है वो क्या होगा? एयर या फिर वैक्यूम. देन हमने कांस्टेंट के का वैल्यू कौन सा यूज करना है? 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट. ठीक है, और एप्सिलॉन नॉट की जो वैल्यूज होती है, यू शुड आल्सो नो दैट इट्स वैल्यू इज एंड यू नो इफ वी सॉल्व दिस वन वैल्यू मीन 1/4 पाई. पाई का वैल्यू कितना होता है बेटे? द वैल्यू ऑफ पाई को अगर हम सबको सॉल्व करें तो हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी अप्रोक्सीमेटली, पाई का वैल्यू पुट कर दो और पाई उसके बाद एप्सिलॉन का वैल्यू भी वैल्यू होती है. द वैल्यू ऑफ एप्सिलॉन नॉट इज इक्वल टू व्हाट इट अराउंड 8.8 इनटू 10 टू पावर माइनस 2 कूलम्स के न्यूटन वर्स मीटर नंबर. दिस इज वैल्यू ऑफ ई. द वैल्यू ऑफ पाई यू ऑल्सो नो. सो इफ यू सब्स्टिट्यूट दिस वैल्यू इनटू दिस वन इक्वेशन ऑफ एप्सिलॉन इन द लास्ट यू विल गेट 9 to 10 to power 9. तो सिंपली है कि मैंने के का वैल्यू डायरेक्ट कितना नोट कर लिया, 9 into 10 to power 9. ठीक है, अदरवाइज यू कैन नोट दिस वन वैल्यू. सो आपने दो वैल्यूज को याद रखना है. ठीक है, फर्स्ट इज कांस्टेंट, सेकंड इज फॉर, इसकी ये भी वैल्यूज होती है. ठीक है, ओके. सो इफ वी यूज दिस वैल्यू इनटू दिस, इफ वी पुटिंग दिस वैल्यू इनटू दिस इक्वेशन, देन फोर्स एफ का वैल्यू कितना हो गया? 4 pi epsilon naught into Q1 Q2 upon distance square. Distance some books में given है r, distance में क्या है, some books में given है r, some one given d. ठीक है, आप d लिख लो, r लिख लो, both are same. So this is the expression for Coulomb's law. Coulomb's law of electrostatic force. Coulomb's law of electrical force. ठीक, सो लेट्स स्टार्ट अगेन.
सो अगर आपको क्वेश्चन आता है ये व्हाट इज द कूलम्स लॉ ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, तो आप बताएंगे द फोर्स बिटवीन, देखिए द फोर्स बिटवीन टू सिमिलर चार्ज इज the force between two similar charges repulsion is directly proportional to the product of charges. ठीक है, directly proportional to the product of charges. Number two, the force is inversely proportional to the square of distance between them. ठीक है, J बन जाएगा. ठीक है, so this will becomes the definition of Coulomb's law. Now derivation. Derivation में first, second, third, तो आप इसको आप थर्ड कर लो, इक्वेशन थर्ड. इक्वेशन थर्ड में आपने बता देना है कि वेयर इनवर्सली प्रोपोर्शनलिटी को खत्म करते हैं के के साथ, और के का वैल्यू आ जाएगा दिस वन, एंड यू हैव टू सब पुट इनटू दिस इक्वेशन. सो दिस इज द फोर्स बिटवीन द टू चार्जेस, कूलम्स लॉ ऑफ इलेक्ट्रिक फोर्स. बस चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास. ओके, नेक्स्ट चलिए कूलम्स लॉ इन वेक्टर फॉर्म. कूलम्स लॉ इन वेक्टर फॉर्म, कूलम्स लॉ इन वेक्टर फॉर्म इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और इसमें कूलम्स लॉ और वेक्टर फॉर्म अक्सर एग्जाम में आता है, और इसके दो प्रॉपर्टीज भी होते हैं. सो लेट स्टार्ट कूलम्स लॉ इन वेक्टर फॉर्म. ओके, सो इन केस ऑफ कूलम्स लॉ इन वेक्टर फॉर्म, लेट्स स्टार्ट कूलम्स लॉ. वेक्टर के फॉर्म में आपने बताना है कूलम्स लॉ, एंड लेट्स स्टार्ट. सपोज वी हैव अ चार्ज क्यू वन एंड क्यू, ठीक है. If we have these two charges and the charges is also same charges है, ठीक है, तो क्या होगा? The force between them is कौन सी होगी? Attraction के repulsion, repulsion because charges is of similar. Then what happened? This is the distance. So this one is the distance d, distance d है. And let book में आ दिया है आप r लो, ठीक है, ठीक है. R is the distance. So what happened? Q1 के ऊपर force किसने लगाई? Q2 ने. और Q2 पर force किसने लगाई? Q1 ने. Q1 इसको उस side force लगा रहा है. Q1 ने इस पर force लगाई है. कौन सी force होगी? वो force होगी F1. F1 because Q1 ने लगाई है on Q2, which is F1. ठीक है. So let's start. So F1 के ऊपर फोर्स लगी है F2 की. So we call it is F12. ठीक है. F1 F12 means F1 पे फोर्स किसने लगाई है? F2 पे. और F2 पर फोर्स किसने लगाई है? F1 ने. In which direction? This one along this one direction. This one is along this directions. So you know that is r is the distance between these two, and in vector form we can write it as the values of F1. Okay, the value of okay, in vector form the Coulomb's law may be expressed as this one. So unit vector which gives the directions of two ones. R unit vector gives the directions of are the direction vectors. So first of all find the values of the force of repulsion on charge Q1. Q1 पे force of repulsion निकालनी है, तो वो force कौन सी होगी? F12. If we find the values of F12, or maybe you can also calculate the value of F12. For example, F12 of this one force. तो F12 पे कौन सी फोर्स लग रही थी? तो F12 की वैल्यू क्या आएगी? 1 upon 4 pi epsilon naught into Q1 Q2 upon R का
डिस्टेंस के इनटू इस साइड के ऊपर यूनिट वेक्टर की डायरेक्शन कौन सी बता रहा है? F1 की तरफ यूनिट वेक्टर R का डायरेक्शन कौन बता रहा है? इस साइड कौन सा वेक्टर है? R यूनिट वेक्टर का एरो, इसका एरो इस साइड है, ठीक है? सो इट इज अ R यूनिट वेक्टर 12. सिमिलरली द फोर्स ऑन Q1 बाय Q2 इज F12, विच इज, ये फंडामेंटल वैल्यू है, ये सब सेम रहेगी, बाकी फर्क पड़ेगा इसके डायरेक्शन पे, बस वो डायरेक्शन का हमने यूनिट वेक्टर को हमने याद रखना है. 1 ओवर 4 पाई एप्सिलॉन नॉट इनटू Q1 Q2 अपॉन R स्क्वायर इनटू R यूनिट वेक्टर 21, ठीक है? सो दीज टू इक्वेशन रिप्रेजेंट्स द वेक्टर फॉर्म ऑफ कूलम्स लॉ, बस, ठीक है? So you will write down as equation number one, equation number two. आप लिखेंगे equation one and two represents Coulomb's law in vector form. तो ये छोटा सा टॉपिक था आपके पास कूलम्स लॉ इन वेक्टर फॉर्म में. इसमें आपने सिंपल क्या बताना है कि इफ वी हैव टू चार्जेस व्हिच इज आर सेपरेटेड एट अ डिस्टेंस आर, देन बोथ एक्सपीरियंस इक्वल एंड ऑपोजिट फोर्स. Q1 पे ऊपर फोर्स लगा रहेगा Q2, और Q2 पर फोर्स लगा रहा है Q1, ठीक है? सो फोर्स रिपल्शन है, तो दोनों फोर्स क्या आएगी एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन. R यूनिट वेक्टर इज द सिंपली ए यूनिट वेक्टर, ठीक है, विच रिप्रेजेंट्स द डायरेक्शन वेक्टर. सो दिस वन इज डायरेक्शन वेक्टर. सो आपको पता है कि F21 के ऊपर फोर्स कौन सी आएगी? 1 ओवर 4 बाय साइन नॉट इनटू ए यूनिट वेक्टर. डायरेक्शन वेक्टर देखने हमें सेम, ठीक है? इस साइड आएगा इसके साथ, इस साइड आएगा इस साइड. सो दिस टू इक्वेशन रिप्रेजेंट्स द वेक्टर फॉर्म ऑफ कूलम्स लॉ. Now, so what next is the importance? What is the importance of vector form? CBSE में ये question अक्सर आ जाता है और ICSE में भी आता है, बड़ा repeated question है. Write the Coulomb's law in vector form and what is its importance? The simple key form है. You will write down these two equation, ठीक है? And then you will write down the two importance factor. The first importance is that कूलम्स फोर्स ओबे द न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन. फर्स्ट इंपॉर्टेंस क्या है? फर्स्ट इंपॉर्टेंस इज दैट इट ओबे द न्यूटन थर्ड लॉ ऑफ मोशन, कूलम्स लॉ, ठीक है? न्यूटन थर्ड लॉ ऑफ मोशन. हाउ इट इज पॉसिबल? सिंपल सी बात है बेटे कि टू एवरी एक्शन देयर इज इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन, ठीक है? तो जितनी फोर्स Q1 ने Q2 पे लगानी है, उतनी ही फोर्स Q2 ने Q1 पे लगानी है, इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन. सो दैट्स व्हाई कूलम्स लॉ इन वेक्टर फॉर्म कौन सा लॉ ऑब्वे कर रहा है? न्यूटन का थर्ड लॉ. नंबर टू इंपॉर्टेंस इज दैट कूलम्स लॉ फोर्स ओबे द न्यूटन थर्ड लॉ ऑफ मोशन. यू नो फॉर थर्ड लॉ ऑफ मोशन इट मीन्स दैट F12 इज इक्वल टू माइनस F21. तो दिस इज ऑल्सो ए विच वन फॉर्म? दिस फॉर्म रिप्रेजेंट्स न्यूटन थर्ड लॉ, विच इज F12 इज इक्वल टू माइनस F21. सो दिस फोर्स अट्रैक्शन रिपल्शन आर इक्वल और सेम, ठीक है? सो दैट्स व्हाई द कूलम्स लॉ ऑफ न्यूटन थर्ड लॉ ऑफ मोशन. सेकंड प्रॉपर्टी आएगा, इट इज सेंट्रल फोर्स. कूलम्स लॉ ऑफ द फोर्स बिटवीन द टू चार्जेस कैसी होगी? सेंट्रल फोर्स. सेंट्रल फोर्स मतलब
कि दोनों की दोनों जो चार्जेस होंगे उनमें जो फोर्स होगी वो उसके सेंटर में से होके गुजरती है, ऐसा नहीं है कि फोर्स जो है वो बायलेटरल लेटरल साइड से होके जा रही है, नो ठीक है. सो बिकॉज दिस फोर्स इज अ सेंट्रल फोर्स. सो सेकंड प्रॉपर्टी स्टार्ट राइटिंग. सेकंड प्रॉपर्टी क्या आएगा के सेंटर ऑफ टू चार्जेस द कूलम्स फोर्स. कूलम फोर्स इज ऑलवेज ए सेंट्रल फोर्स. Coulomb force is a central force. So these is the two properties of Coulomb's law in vector form. Coulomb's law is a central force, and the first one is Coulomb's law obeys the Newton's third law of motion, which is F12 is equal to minus F21 vectors. So this one is the Coulomb's law in vector form. ठीक है, चलिए नेक्स्ट. नेक्स्ट आपने याद करना, इसमें हो गया, इंपॉर्टेंस भी हो गई है. डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, नेक्स्ट इज द डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट. ठीक है, सो लास्ट टॉपिक हमने एक ही करना भी और दैट इज ऑफ डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट. उसके बाद आगे न्यूमेरिकल है और कल मैं आपको न्यूमेरिकल की क्लास लगाऊंगा. ठीक है, तो न्यूमेरिकल्स में हम इसके एग्जांपल जो होंगे ना, एग्जांपल नंबर 5, 6, 7 काफ़ी सारे न्यूमेरिकल्स हैं, तो कल बहुत सारे न्यूमेरिकल्स हम करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर करेंगे. आज हमने फर्स्ट चैप्टर के फर्स्ट कितने हैं, यस 15 सॉरी 100 पेज, फर्स्ट 100 पेजेस का मेरा आज का लेक्चर था जिसके बारे में मैंने आपको कंप्लीट नॉलेज दी है. सो लेट्स स्टार्ट नेक्स्ट एंड द लास्ट टॉपिक नाउ, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट. सो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट. So what is dielectric constant? The dielectric constant is that one is which is the which act as a insulator, okay, which act as an insulator whenever the two charges are placed in between the medium which is act as an insulator, such type of material is known as dielectric material. Dielectric constant or relative permittivity, we also call it as, let's call it dielectric constant or relative permittivity. You know very well that what is the Coulomb's law in case of vacuum or in case of permittivity or in case of free space. फ्री स्पेस और वैक्यूम में कूलम्स लॉ लिखिए. सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू नो दैट कूलम्स लॉ इन केस ऑफ वैक्यूम, वैक्यूम के केस में हम वही लेंगे जो हमने लास्ट टाइम किया था, विच इज एक्सप्रेशन क्या था उसका, एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, विच इज परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस वाला इनटू Q1 Q2 अपॉन आर स्केयर. मैं आर स्केयर ही लूंगा, जहां पर मैंने डी लिखा वहां पर भी आप आर के हिसाब से लीजिए. Okay, this one, Coulomb's force in case of vacuum, clear? Now, Coulomb's force in case of medium. तो medium में क्या होता है, हम यहाँ पे सारा expression same रहता है, simple relativity, permittivity जो होगा वो changes होगा, 4 pi epsilon, simple, ठीक है? Which represents the for medium Q1 Q2 upon R square. For medium, this one is a, and this is permittivity, and this one is absolute permittivity. So absolute permittivity or simply permittivity of the intervening medium. So if this one is equation number one, this one equation number two. Now dividing the equation number 1 by 2,
Now dividing question 1 by 2. If we divide 1 by 2, then what will happen? F vacuum. F vacuum. Over F medium is equal to 1 over 4 pi epsilon naught into Q1 Q2 upon R square divided by 1 over 4 pi epsilon Q1 Q2 upon R square. ये सब वैल्यू क्या हो जाएगी? कैंसिल. ये भी कैंसिल हो जाएगा. लास्ट में बचेगा क्या? epsilon over epsilon naught. ठीक है. एब्सोल्यूट परमिटिविटी over permittivity. ठीक है. This is the ratio हमारे पास बच जाएगी. And we call this one is equal to this is the ratio of permittive absolute permittivity to the permittivity is called as relative permittivity. ठीक है. और हम इसको क्या कह सकते हैं? We call it is also a k. What is k? K is called a dielectric constant. Dielectric constant को हम k के साथ भी represent करते हैं and relative permittivity को हम ऐसे represent करेंगे. ठीक है. So what is dielectric constant? The dielectric constant is the ratio between ratio of relative sorry absolute permittivity to the permittivity of the medium. Is called as relative permittivity or dielectric constant. ये constant की ratio आपको बताती है. ठीक. So next is we can write this one as k is equal to epsilon over epsilon naught or हम इसको कैसे लिख सकते हैं? A for medium over epsilon naught for in case of vacuum. No, sorry. This value is equal to ये देखिए ये value आनी sorry थोड़ा सा changes है. ठीक है. हाँ vacuum over medium. So this is the values of the ratio of force. इसके दो definition बन जाएंगे. The ratio of the force between the charges in vacuum to the force between the charge in the medium is given as a dielectric constant. ठीक है. So this is the definition. Definition of book में भी given है to the page number of 11. Dielectric constant. Ratio of the force between two charge placed some distance apart in free space to the force between the same two charges when they are placed the same distance apart in the given medium. So same values given है. ठीक है. So आज के लिए इतना ही काफी है. कल हम इसके न्यूमेरिकल करेंगे. ठीक है. तो ऑल द बेस्ट. वर्क हार्ड. ठीक है. एंड स्टे होम एंड कोरोना वायरस से बचिए. थैंक यू. बाय.